हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे सी टेक चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के सामने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के हेल्प से एक बहुत ही सुंदर ब्यूटी लोगो डिज़ाइन करके दिखाऊंगा, जो मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको यह पसंद आएगा। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आपके सामने ओपन है। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम इंसर्ट पे और हम शेप्स में जाएंगे और हम टूल्स का यूज करेंगे, जो कि इससे फ्री फ्रॉम इससे काफ़ी कुछ आप डिज़ाइन कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। तो चलिए एक बार फिर से ट्राई करते हैं एक लोगो बनाने के लिए। तो हम इसे सिलेक्ट कर लेते हैं और सिंपल इसे ड्रा करते हैं पहले, बाद में इसका हम शेप्स देंगे। तो फ्रेंड्स, हमने एक सिंपल शेप डिजाइन कर लिया। अब हम सिंपल इस पर क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करेंगे और एडिट पॉइंट पर जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम क्लिक करके और इसका एक वाइट पॉइंट पर क्लिक करके इस तरह से इसको एडजस्ट करेंगे। पहले रफ कर लेते हैं, फिर बाद में इसको फिनिशिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने इतना बना लिया और फिर से और शेप से हम बनाएंगे, बाद में हम इसको फिनिशिंग करेंगे थोड़ा थोड़ा, जहाँ पर कम ज़्यादा उसको फिर से सेट करेंगे। तो पहले हम इसको रफ पूरा कंप्लीट कर लेते हैं, फिर जाते हैं फ्रेंड्स इंसर्ट पे और यहाँ से हम इस टूल को ही ले लेते हैं और यहाँ से इसे ड्रा करते हैं और इसको इस तरह से रोटेट कर देते हैं और एडिट पॉइंट लेते हैं यहाँ से और इसको क्लिक करके इस साइड में रख लेते हैं। राइट क्लिक करके एडिट पॉइंट कर देते हैं और यहाँ से एक पॉइंट को इस तरह से एडजस्ट करते हैं और इस साइड से क्लिक करके। अब फ्रेंड्स, इसको थोड़ा थोड़ा कमी है तो इसको हम सेट करेंगे, जैसे कि यहाँ पर आईब्रो वगैरह भी थोड़ा सी कमी है तो इसको हम सेट करेंगे। राइट क्लिक करके फिर से एडिट पॉइंट पे जाएंगे और इसे हम सेट करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के हेल्प से ब्यूटी लोगो और भी बहुत तरह के लोगो डिजाइन कर सकते हैं। ट्राई करके देखिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग है फ्रेंड्स माइक्रोसॉफ्ट वर्ड भी। तो फ्रेंड्स, बताइए कि आप लोग का यह वीडियो कैसा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सअप और फेसबुक पर। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक लिए बाय बाय।